एबे पाणीपाग विभाग पक्षर लघुचाप नहीं आसला बड़ सूचना। बंगोपसागर घनीभूत होउछि घूर्णिबलय सारा राज्य में लगाण वर्षा। उपकूल आभ्यंतर और पश्चिम दक्षिण चारिआडे वर्षा होबार संभावना रही। आज उपकूल समेत उत्तर और आभ्यंतर जिलार केतेक स्थान में भारी वर्षा नहीं चेतावनी देछि विभाग। भद्रक समेत 3 जिला को सतर्क रहिबा पाणीपाग विभाग परामर्श जारी होइछि। 20 सेंटीमीटर मध्य वर्षा नहीं चेतावनी देछि पाणीपाग केन्द्र। यह 19 जिले में देखा मिल प्रबल वर्षा बिजुली घड़घड़ी सांगक वज्रपात नहीं सतर्क कला पाणीपाग केन्द्र। तेज 24 घंटे केउ सब जिला प्रबल अति प्रबल वर्षा रही। केउ सब जिला प्रबल वर्षा नहीं एबेठारु पाणीपाग केन्द्र पक्षर सतर्क सूचना जारी होगा सह घूर्णिबलय एवं केउठी रही केउ आड़क गति करछि। ओडिशार केउ सब जिला आगामी 48 घंटा मध्य प्रबल अति प्रबल वर्षा जारी रहिबो। सेनै भुवनेश्वर पाणीपाग केन्द्र एबे कल नुआ रिपोर्ट जारी करछि। निश्चय जानतु। ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करनथले एबे ही सब्सक्राइब करी घंटी बटन को दबांतु। सब समय पाणीपागर ताजा अपडेट पाई परिबे। यासो आपनक अंचल एबर स्थिति कौन रही वर्षा होउछि कि नहीं निश्चय कमेंट बॉक्स में जणातु। भुवनेश्वर पाणीपाग केन्द्र सूचना जारी कहूछि आगामी 24 घंटे राज्य में लघुचाप प्रभाव में प्रबल वर्षा रहिबो। घूर्णिबलय सृष्टि होइछि, लघुचाप सृष्टिर संभावना रही। आगामी 18 तारिख पर्यंत राज्य में लगाण वर्षा रहिबो। एबडे ओडिशा चतुर्पार्श्व में 3टी घूर्णिबलय सक्रिय रही। गोटे दक्षिण बांग्लादेश पार्श्ववर्ती अंचल में सक्रिय रही बेले आउ एक झारखंड पार्श्ववर्ती अंचल सक्रिय रही। परवर्ती घूर्णिबलय बांग्लादेश उपर सक्रिय थिबा नै सूचना दैछि पाणीपाग केन्द्र, जार प्रभाव में सारा राज्य में लगाण वर्षा रहिबो। उपकूल केतेक स्थान को सतर्क रहिबा पई पाणीपाग विभाग परामर्श जारी होइछि। सर्वाधिक वर्षा भद्रक, केन्द्रापड़ा और जगतसिंहपुर जिले में देखा मिल 20 सेंटीमीटर कि 20 सेंटीमीटर उपर वर्षा नहीं पाणीपाग केन्द्र सतर्क सूचना जारी होइछि। यासह बिजुली घड़घड़ी सांगक वज्रपात लागि रहिबो। तेणु सतर्क रहिबा पई विभाग परामर्श दि जाइछि। एपटे राज्य उपर सक्रिय थिबा घूर्णिबलय प्रभाव में अधिकांश स्थान में मध्यमरू प्रबल वर्षा जारी रहिबो। येलो वार्निंग नहीं पुरी, खोर्धा, नयागढ़, कटक, जाजपुर, ढेंकानाल, अनुगुल, संबलपुर, केन्दुझर, देवगढ़, झारसुगुड़ा, बरगढ़, सोनपुर और बौद्ध जिले में देखा मिल प्रबल वर्षा वज्रपात सांगक अधिकांश स्थान में घड़घड़ी जारी रहिबो। यासह दक्षिण ओडिशार गजपति, रायगड़ा, कलाहांडी, नवरंगपुर, कोरापुट जिला पाणीपाग विभाग प्रबल वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी होइछि। ए समस्त जिला 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर मध्य आज वर्षा हेबो। बिजुली घड़घड़ी सांगक वज्रपात लागि रहिबो। केतेक स्थान में भारी वर्षार चेतावनी दैछि विभाग।